मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें। अगले 24 घंटे में इन 14 राज्यों में आंधी तूफान के साथ होगी भारी बारिश। मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। आपको बता दें, अप्रैल का आधा महीना बीत चुका है और देश भर में गर्मी बढ़नी शुरू हो चुकी है। हालांकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के चलते कुछ राज्यों में बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो बिहार और पश्चिम बंगाल में लू चल सकती है। वहीं 18 से 21 अप्रैल के बीच पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, यूपी और राजस्थान में गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट वेदर के मुताबिक अगले 24 घंटे के दौरान अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी संभव है। वहीं पश्चिमी हिमालय पर छिटपुट हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। इसके अलावा ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव के तहत 18 से 21 अप्रैल के बीच पश्चिमी हिमालय पर गरज चमक और बिजली, तेज हवाओं और 40 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे के साथ हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी संभव है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने 20 अप्रैल तक कई राज्यों में हीट वेव का अलर्ट जारी किया है। आईएमडी ने कहा है कि इस पूरे हफ्ते तापमान बहुत ज्यादा बढ़ने वाला है, जिसकी वजह से भीषण गर्मी पड़ेगी। लोगों से कहा गया है कि वो जरूरी होने पर ही बाहर निकले। हालांकि जहां कई राज्यों में हीट वेव के साथ चिलचिलाती धूप का सितम देखने को मिलेगा, वहीं उत्तर भारत के कई राज्यों में बारिश और तूफान की चेतावनी भी जारी कर दी गई है। आईएमडी ने कहा है कि अगले 5 दिनों में ओडिशा, गंगे पश्चिम बंगाल, कोंकण, गुजरात के सौराष्ट्र और कच्छ, तटीय आंध्र प्रदेश, यनम और तेलंगाना के कुछ हिस्सों में हीट वेव या कहीं की लू स्थिति बनी रहने की संभावना है। मौसम विभाग की तरफ से लोगों से कहा गया है कि वो गर्मी से बचें और पानी पिएं। आईएमडी ने बताया कि कोई लोग सूती कपड़े पहने, सिर ढककर या माथे पर कपड़ा लपेटकर बाहर निकलें। ज्यादा बेहतर है कि लोग टोपी या छाता लेकर ही बाहर जाएं। जहां इस हफ्ते कुछ दक्षिणी और पूर्वी राज्यों में लू की स्थिति बनी रहेगी, वहीं उत्तरी राज्यों में बारिश से बढ़ते तापमान और गर्मी से राहत मिलने वाली है। आईएमडी ने 20 अप्रैल तक पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान जैसे कई राज्यों में आंधी और बिजली और तेज हवाओं के साथ छिटपुट बारिश होने का अनुमान जताया है। आईएमडी का अनुमान है कि 21 अप्रैल को दिल्ली एनसीआर में बादल छाए रहेंगे और ठंडी हवाएं चलेंगी। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जताया है कि 18 अप्रैल को पश्चिमी विक्षोभ के कारण उत्तर पश्चिम भारत के कुछ राहत मिल सकती है। पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में तेज हवा के साथ बारिश हो सकती है। इसके साथ ही ओलावृष्टि की भी संभावना है। इसके अलावा दिल्ली, नोएडा, गुरुग्राम और गाजियाबाद में अगले 2 दिनों में बारिश देखने को मिल सकती है। देश में मौसम का अलग अलग मिजाज देखने को मिल रहा है। उत्तर भारत के कुछ राज्यों में ओलावृष्टि तो वहीं दक्षिणी राज्यों में लू की स्थिति बनी हुई है। मौसम विभाग ने माने तो 18 और 19 अप्रैल को हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में ओले गिर सकते हैं। इसके अलावा तेलंगाना, ओडिशा, गंगे पश्चिम बंगाल, तटीय आंध्र प्रदेश, कोंकण, गोवा, सौराष्ट्र, कच्छ में 20 अप्रैल तक हीट वेव का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम से जुड़ी जानकारी के लिए लाइव मौसम खबरों के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।